नमस्कार दोस्तों, मैं वैद्य सुनील कुमार गोस्वामी मंगलम आयुर्वेद में आपका स्वागत करता हूं। पहले एपिसोड्स में मैं आपके साथ साधारण जुकाम और बिगड़े हुए जुकाम के बारे में बता चुका हूं। अब उसका एक और रूप खांसी के बारे में बताना चाहता हूं। जब जुकाम बिगड़ता है तो बिगड़ने के साथ एक उपद्रव के रूप में खांसी पैदा होती है। मैं आपको बताने जा रहा हूं कि खांसी के बारे में अपने आप में कोई रोग नहीं है। ये किसी भी श्वसन संबंधी या गले से संबंधित किसी परेशानी का लक्षण मात्र है। आपको गले में, फेफड़ों में या स्वरतंत्र में कोई भी परेशानी होगी या एलर्जी होगी तभी आपको खांसी होगी। इसके उपचार के लिए आपको उसके मूल कारण को समझना होगा, उसको ठीक करना होगा। खांसी अपने आप ठीक हो जाएगी। खांसी के लिए कोई अलग से स्पेसिफिक दवाइयाँ नहीं आती हैं जो सिर्फ और सिर्फ खांसी को ही ठीक करें, बाकी किसी भी रोग को ना छेड़ें। खांसी को ठीक करने के लिए उसका मूल रोग ठीक करना आवश्यक होता है। मैं आपको कुछ इसके भी घरेलू उपचार बता रहा हूँ जो आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएंगे और आप ठीक हो जाएंगे। किसी भी तरह की खांसी में, चाहे वो सूखी है, चाहे वो गीली है, चाहे कफ आ रहा हो या नहीं आ रहा हो, अगर आपको जैसे रात में कई बार परेशानी होती है, कहाँ जाएं, किससे दवा लें, परिस्थिति भी ऐसी नहीं होती है कि तुरंत ही उठ के चल दिया जाए, तो सबसे बढ़िया एक तरीका है, हर घर में लौंग उपलब्ध होती है। 2 लौंग भून लें आप और भून करके उनको थोड़ा सा चबा के, आधा सा थोड़ा चबा के और गालों में रख लें। दांत और गालों के बीच में दबा लें उनको और धीरे धीरे उनका रस चूसें। रस अपने आप भी जाता रहता है, अगर आप चूसेंगे भी नहीं तो धीरे धीरे अपने आप रस जाएगा लार के साथ मिलके। जैसे जैसे वो रस पहुंचता चला जाता है गले में, वैसे वैसे आप देखेंगे कि गले में आराम मिलना शुरू हो जाएगा। और खांसी में जो गले में फांस सी पड़ जाती हैं या गले में दर्द सा होता है या बार बार ऐसे समझो जैसे कोई धांस जैसी बन जाती है, जैसे आप समझें कि वायु अटक करके और तब एकदम से छाती भर सी जाती है और उसके बाद एकदम झटके से खांसी आती है, उसको धांस बोलते हैं। उसमें आपको ज़रूर आराम मिलेगा। अच्छा, अब दूसरी बात है, खांसी आती है, कफ कई बार नहीं निकलता है तो छाती में गड़गड़ सी होती रहती है, लेकिन कफ प्रयास करके भी नहीं निकलता है और काफ़ी देर तक खांसते खांसते मुंह लाल हो जाता है। इसके लिए मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि अगर आपका कफ नहीं निकल रहा हो और ज़्यादा परेशानी हो तो अदरक का रस लें 1 चम्मच और 1 चम्मच शहद लें। उसको आप मिला लें और हर 2-2 घंटे पे लेना चाहिए। ऊपर से चाहें तो आप थोड़ा गर्म पानी 1-2 घूंट पी सकते हैं। हर 2-2 घंटे पे लें आप उसको, काफ़ी आराम मिलेगा, अच्छा आराम मिलेगा आपको। एक और चीज़ है, अनार का छिलका ले लें, चाहे वो ताज़ा हो चाहे वो सुखा के भी रख सकते हैं, बाकी ताज़ा भी चलेगा, सूखा भी चलेगा। बस करना ये है कि उसके साथ थोड़ा सा नमक मिलाना पड़ेगा आपको। ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो थोड़ा सेंधा नमक मिला लें। अगर ब्लड प्रेशर आपको नहीं है तो आप सादा नमक जैसा भी बाज़ार में जो उपलब्ध है उसमें थोड़ा सा नमक मिला लें और नमक मिला करके उसको धीरे धीरे चबाएं। चबा के जब वो लुगदी सी बन जाए तो उसको दोनों तरफ, जैसे लौंग आपने गालों के बीच में दबाई थी, गालों और दांतों के बीच में, ऐसे इसको दबा लें और इसका भी अर्क धीरे धीरे जाने दें। बहुत ही अच्छी दवाई है, बहुत कारगर दवाई है।
बड़ा आराम मिलेगा आपको। और एक और चीज़ है काली मिर्च, इसका एक पाउडर कर लें आप, लगभग आधा चम्मच एक बार में ले सकते हैं। और ज़्यादा उम्र अगर बड़ी है 40-50 साल के हैं तो 1 चम्मच भी आप ले सकते हैं। आधी से 1 चम्मच काली मिर्च चूर्ण को आप फाँकें और ऊपर से गरम दूध या गरम चाय ले लें। तो आराम मिलता है। और अगर आप इसको फंकी नहीं मारना चाहते तो आप इसको आधा कप दूध में या चाय के साथ इसको उबाल भी सकते हैं। और उबाल करके बस ध्यान ये रखना है कि अगर आप उबाल के लेना चाहते हैं तो फिर इसको छानना नहीं है, उसी में आप धीरे धीरे घोट दें इसको चम्मच लगा करके और गर्म करते रहें। तो फिर उसको आप पिएँ तो निश्चित रूप से आपको आराम मिलेगा। ये मैंने आपको 3-4 चीज़ें बताई हैं, इनसे साधारण खांसी काफ़ी आराम मिलता है और अपने आप ठीक हो जाती है। बहुत ज़्यादा अगर किसी बीमारी की वजह से, या जैसे कई बार किसी को टीबी होती है या एलर्जी की वजह से खांसी होती है या कुछ और ज़्यादा मतलब परेशान करने वाली चीज़ें होती हैं, उनके लिए मैं आगे के एपिसोड्स में आपको बताऊंगा। हाँ, एक और चीज़, अगर आपको मेरी किसी सलाह की, आपका कोई सुझाव है या आपको कोई मुझे सलाह देनी है या आप कोई जानकारी मुझसे चाहते हैं या कोई उपचार के बारे में मेरी सलाह लेना चाहते हैं, तो नीचे दिए गए ईमेल पर आप संपर्क कर सकते हैं। ईमेल पर जब आपकी संपर्क करें मुझे, तो आपको ये निम्न जानकारियाँ मुझे देनी होंगी जिससे मैं आपकी मदद कर सकूं। आपको रोग के बारे में बताना पड़ेगा, रोग की अवधि के बारे में बताना पड़ेगा, कितने दिन से कब से रोग है आपको, वर्तमान में क्या उपचार चल रहा है, अगर अंग्रेजी देसी जो भी चल रहा हो, वर्तमान में लक्षण क्या हैं, कोई जांच वगैरह कराई हो तो उनकी रिपोर्ट्स वगैरह की जानकारी, वो सब आपको मुझे देना होगा। ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आपकी गोपनीयता बरकरार रखी जाएगी, उसका ध्यान रखा जाएगा, उसका सम्मान किया जाएगा। आज के लिए इतना ही। आगे के एपिसोड्स में फिर मैं आपसे मुखातिब होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।